तो अगला सवाल है, अरबी रिंगटोन लगा सकते हैं या नहीं? मोबाइल के अंदर कोई भी अरबी की रिंगटोन लगाना यह अदब के खिलाफ है, क्योंकि उसके अंदर कोई भी बाबरकत लफ्ज हो सकता है। किसी गंदी जगह पर हम मौजूद हों और वहां पे रिंगटोन बज जाए तो जाहिर सी बात है ऐसी सूरत में फिर मसला हो जाएगा, बेअदबी हो जाएगी। इसलिए कभी भी ये गलती नहीं करनी चाहिए, बिल्कुल नामुनासिब है अरबी रिंगटोन का कभी भी इस्तेमाल न करें।